आज हम हमारे बाड़े में आए। हमें पता चला है कि हमारे बाड़े में एक अजीब सा पत्थर रखा हुआ है। एरंड बोलते हैं हम उसे। हमें उसके बारे में कुछ पता नहीं था, तो हम उस पत्थर को देखने आए। ये वो पत्थर है क्या? नहीं, ये नहीं है। बड़ी एरंड की बोला था। एरंड काले पत्थर होते हैं। ये रहे वो पत्थर, ये है पत्थर। ये पत्थर हमें बोला गया है कि साउंड निकालते, जैसे हम किसी लोहे पे चोट लगाते हैं तो आवाज़ आती है किसी धातु के रूप में, वो ऐसा है। तो ये पत्थर, इसमें से हमको देखना है कि कौन सा आवाज़ करता है। तो हम इसके लिए हमको एक दूसरा पत्थर लगेगा, हम देख लेते हैं। ये पत्थर हम उठा लेते हैं, इससे हम इस पे चोट लगाएंगे। ये देखिए दोस्त, इस पे मारने से ऐसी आवाज़ आती है, मेटेलिक साउंड आता है। ये इस पे और ज़्यादा आ रहा है। ये पत्थर बहुत पुराने हैं, हमारे गांव की हवेली में लगे थे। तो ये हवेली अभी वो पुरानी हो चुकी थी, तो उसे तोड़ दिया पूरा। तो ये वहाँ से उठा के इधर रख दिए। जो हमारे हिंदू धर्म के कुछ मंदिर हैं, वहाँ पर भी कुछ ऐसे ही पत्थर लगे हुए हैं, जिन्हें हाथ से बजाने पर ही मेटेलिक साउंड आता है। ये देखिए, ऐसा लगता है कि कहीं घंटी बजा रहे हैं। ये पत्थर किसी आकार में तोड़े गए थे। ये देखिए, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट में बताइए, और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए। थैंक यू।